नमस्कार साथियों, आज मैं सिखाने वाला हूँ कि वीएन वीडियो में अगर एक्स्ट्रा वीडियो लगाता है, ऑडियो लगाता है तो उसमें आवाज नहीं आता है। कैसे उसको सोल्यूशन करना है दोस्तों, आज मैं सिखाने वाला हूँ। वीडियो को स्किप मत करना। ए टू जेड मैं आज बताने वाला हूँ कि वीडियो का बैकग्राउंड कैसे चेंज करना है और वीडियो को जो एक्स्ट्रा पार्ट वीडियो लगाता है, ऑडियो लगाता है, उसको साउंड गायब हो जाता है। मैं स्टेप पे बताने वाला हूँ, वीडियो को स्किप मत करना, ठीक है। चलो शुरू करता हूँ दोस्तों। वीडियो पर लगा रहना, मैं आपको सब चीज बताता हूँ कैसे इसको एडिट करना है। सबसे पहले आपको वीएन में जाना है। सबसे ज्यादा वीएन यूज करता है, आपको जो पसंद है दोस्तों वही यूज करना, कोई जरूरत नहीं, ठीक है। पहले वीएन में जाता हूँ, प्रोजेक्ट में जाता हूँ, कोई भी जापान के लिए वीडियो लेता हूँ। दोस्तों इस जगह में आया वीडियो एडिट करने के लिए। सबसे पहले आपको क्या करना है, दोस्तों मैं वीडियो ले लिया हूँ। देखो मेरा आवाज आता है कि नहीं, मैं पहले देख लेता हूँ। दोस्तों आज मैं बात करना एजुकेशन के बारे में। मेरा आवाज नहीं आता, आपको फिर आवाज नहीं आता, उसका क्या करना है आपको दोस्त, पहले इसमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये उधर ऑप्शन है वॉल्यूम का, इसको देखो पूरा आवाज जैसे कम रहता है, इसको पूरा आवाज ऐसे पूरा से फुल कर देना। फुल करने के बाद इसको ओके कर देना। देखो मेरा आवाज बढ़ गया। दोस्तों आज मैं बात करना एजुकेशन के बारे में। बढ़ गया ना। अभी इस तरह से कोई भी रहेगा ना, वीडियो ऑडियो कोई भी बैठेगा, इसमें आवाज ऐसे एनहेंस कर देना, अपने आप हो जाएगा। बाय बाय दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक शेयर कर जरूर कर देना। इससे अच्छा और वीडियो में लेके आते रहेंगे। बहुत मेहनत लगता है दोस्तों।